السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعد ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. اور آپ اگرچہ اہل کتاب کو تمام دلیلیں دے دیں لیکن وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے اور نہ آپ ان کے قبلے کو ماننے والے ہیں اور نہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے قبلے کو ماننے والے ہیں، اور اگر آپ باوجود کہ آپ کے پاس علم آ چکا پھر بھی ان کی خواہشوں کے پیچھے لگ جائیں تو بالیقین آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 145 ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کیا اور فرمایا کہ یہود کی مخالفت کا آپ کو حکم دیا گیا ہے، اور آپ کے پاس جو حق ہے، دلائل ہیں، وہ اس دلائل اور شواہد کو جھٹلاتے ہوئے آپ کے دشمن ہیں، اور آپ اللہ کی وحی کے پابند ہیں. جب اللہ کی طرف سے جب تک ان کے قبلے کی پیروی کا اور اس طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا حکم تھا، آپ نے پابندی کی. اب اللہ نے قبلہ بدل دیا، آپ اللہ کے حکم کے پابند ہیں. یہ خود ایک دوسرے کے قبلے کے پابند نہیں ہیں. یہود کا قبلہ صخرۂ بیت المقدس ہے، بیت المقدس ہی میں، اور عیسائیوں کا بیت المقدس کے مشرقی جانب ہے. وہاں یہود کا بھی قبلہ ہے، نصارہ کا، اور دونوں کا قبلہ الگ الگ ہے. جبکہ دونوں اہل کتاب ہیں. یہ اہل کتاب بنو اسرائیل کے انبیاء پر ایمان لانے کا دعویٰ کرنے والے، یہ خود ایک قبلے پر متفق نہیں ہیں، تو پھر آپ پر کیسے متفق ہو سکتے ہیں؟ یہ آپس میں اسلام دشمنی میں تو ایک ہو سکتے ہیں، حق کی پیروی میں بھی ان کا قبلہ الگ ہے. تو اسی کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ اگر ان کو خوش کرنے کے لیے ان کے پیچھے لگ جائیں گے تب تو ظالموں میں سے ہو جائیں گے، کیونکہ وہ کبھی پیروی کریں گے ہی نہیں حق کی، گھمائیں گے پھرائیں گے. بغض، عناد، دشمنی، حسد، یہی ان کی فطرت ہے، ان یہود و نصارہ کی. سورہ البقرہ کی آیت نمبر 145 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ اہل کتاب کی سرکشی، تکبر اور گھمنڈ. حق کو جاننے کے باوجود کعبہ کو قبلہ تسلیم نہیں کیا، جبکہ اس کا ذکر ان کی آسمانی کتابوں میں موجود تھا، لیکن گھمنڈ، تکبر، احساس برتری، نسلی غرور کا گھمنڈ، یہ حق سے دور رکھ دیا. دوسرا مسئلہ، ایک ایمان والا اخلاص کے ساتھ دین کو پھیلائے، دین کی دعوت دے، دین پر عمل کرے. اگر کوئی مخالفت کرے دنیا میں اسلام کی، اللہ کے نظام کی، قانون کی، تو مسلمان اس سے بری ہے. مسلمان کا اس میں کیا قصور ہے؟ وہ مجرم ہے جو مخالفت کرتا ہے اسلام کی. تیسرا مسئلہ، یہود، نصارہ اور مشرکین کی مخالفت کرنی، یہ اللہ کا حکم ہے، نظام ہے، کہ آپ کو جو شریعت دی گئی یہ مکمل ہے، اب اس میں ان کے نظام کی پیروی کی ضرورت نہیں ہے. بات چیزیں دونوں میں ایک ہیں، قبلہ ایک ہی تھا پہلے، اب اس کی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کی مشابہت کی وہ انہی میں سے ہے. یہ عقیدے میں مشابہت، جیسے ان کا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. عمل میں مشابہت، وہ اپنے انبیاء کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیتے. عبادت میں مشابہت، ان کی عبادتیں، جیسے مشرکین کی سیٹی بجانا ڈھول تاسے، مشرکین کی عبادت بھی قبروں اور درگاہوں پہ سجدہ کرنا ہوتا. تو عمل میں مشابہت، عقیدے میں، عبادت میں، عادات میں بھی مشابہت سے منع کیا گیا. کھانے پینے میں،
सारी चीज़ों में मुशाबहत से मना किया गया है। तौर तरीक़े, बाल है, लिबास है, किसी चीज़ में एक मुसलमान गैर कौमों का मोहताज नहीं है। अगर आप उनकी मुशाबहत अख्तियार करेंगे, उनकी स्टाइल में लाइफ अपने गुजारेंगे, तो वो आपके ईमान की कमज़ोरी को देखकर खुश होंगे। जबकि इस्लाम के सिवा जितने मज़ाहिब हैं, जितने लोग अदियान हैं, सब बातिल हैं। इस वक्त उनकी जड़ें खोखली हैं, उनकी बुनियादें कुफ्र पर और शिर्क पर हैं। तो अगर उनकी दुनिया की कोई तरक्की खूबसूरती देख करके आदमी उनके जैसी स्टाइल रख ले, बाल की स्टाइल रख ले, लिबास की स्टाइल रख ले, ये मरगूबियत है। हमारे नौजवानों में आजकल देखिए ना, एक फैशन चला है, बाल रखेंगे ऊपर, सैलून में जाएंगे तो ये सब स्टाइल लगी रहती है। नौजवान कहेंगे ये कटिंग चाहिए, वो कटिंग चाहिए। तो न आदत में, न इबादत में, न अकीदे में, न तौर तरीक़े में, न लिबास में, किसी में मुशाबहत की ज़रूरत नहीं है। उनका जो मजहबी लिबास है, चाहे पादरियों का, चाहे यहूदियों के रहनुमाओं का, चाहे मुशरिकीन के रहनुमाओं का, वो नहीं पहना जाएगा। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा को गेरुआ रंग का जब लिबास पहने हुए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो कहा कि तो मुशरिकीन का रंग है। तो ये तीसरा मसला कि मुशरिकीन की हर हाल में मुखालफत ज़रूरी है। अगर हम मुखालफत नहीं करेंगे, उन्हीं के नक्शे कदम पर चलेंगे, तो इसमें इस्लाम की इहानत, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन और गुस्ताखी आपकी शान में। देखिए, नबी की शान में गुस्ताखी की वाज़ह शक्ल यह है कि अपने नबी की तालीमात को छोड़ करके यहूदो नसारा की आदतों को अपनाया जाए। ये नबी की नाफरमानी भी है और तौहीन रिसालत भी है। मोमिन आदमी दिल से ईमान रखे कि ईमान और अमल, अकीदा इस उम्मत का सबसे आला होना चाहिए। हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ले। वो अल्लाह की ज़ात जिसने अपने रसूल को हिदायत और हक़ के ज़रिए भेजा ताकि तमाम अदियान पर इस दीन को गालिब कर दे। वला तहनु वला तहज़नु वअंतुम अलऊन इन कुंतुम मुमिनीन। तुम रंजो गम मत करो, अफसोस मत करो, अगर तुम हकीकी मानों में मोमिन हो तो हकीकी ईमान का तकाजा यह है कि अल्लाह तुम्हें बुलंदी अता फरमाए। आज अपनी ज़िल्लत के असबाब पे हम जब गौर करते हैं तो यही नतीजा कि ईमान की हक्कानियत, ईमान का वो आला मेयार जो बुलंदी के लिए मतलूब है, वो हमारे अंदर नहीं है। चौथा मसला जो इस आयत से साबित होता है कि अहले किताब एक दूसरे के दुश्मन हैं, उनका क़िबला अलग है, उनकी किताब अलग है। यहूदी ईसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि ये वलदु ज़िना है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, और ईसाई ये अकीदा रखते हैं कि हमारे नबी ईसा अलैहिस्सलाम को यहूदियों ने फांसी के फंदे पे लटका दिया। यानी मजहबी अकदी तौर से बुनियादी दुश्मन है एक दूसरे के, किताब, क़िबला, पैरवी और रसूलों की रिसालत। लेकिन इस्लाम के मामले में, पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में, ये दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं। पांचवा जो मसला इस आयत से साबित होता है कि अहले किताब यहूद नसारा और मुशरिकीन या मुल्हिदीन दहरिया, इन तमाम की पैरवी, इनका फॉलोअर कभी नहीं बनना चाहिए, क्योंकि ये खुद गुमराह हैं अकीदे के लिहाज से भी, अमल के लिहाज से भी, तरीक़ेकार के लिहाज से। तो चंद चमकदारों को देख करके कभी मरूब नहीं होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इससे सख्ती से डराया है। छठा मसला, अगर कोई चीज़ अहले किताब के यहाँ हक़ है और वो चीज़ कुरान करीब में मौजूद है, तो कुरान की रहनुमाई के तकाजा यह है कि अब उसको कबूल किया जाए। इसलिए नहीं कि वो उनकी तरफ से आ रही, इसलिए कि उसकी तायद तो कुरान में मौजूद है या कुरान ही वजाहत कर रहा है। तो कोई भी हक, सच्चाई दुनिया में किसी के भी जरिए आए, अगर अल्लाह के कलाम या नबी के फरमान में उसकी तायद और तौसीक मिलती है, रहनुमाई मिलती है, तो हमारे लिए यही काफ़ी है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई मौजूद है। अब वहाँ उनकी मुखालफत नहीं करेंगे,
उनकी मुखालफत उन कामों में करेंगे जिन कामों में टकराव है हमारे ईमान से, अकीदे से, अमल से। एक अल्लाह को भी मानते हैं, हम भी मानते हैं, इसलिए अहले किताब का ज़बीया हलाल करार दिया गया ना ईमान की वजह से। एक मरतबा ऐसा हुआ कि यहूदियों के बहुत बड़े आलिम ने आकर कहा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अपनी किताबों में इस बात को पाते हैं कि अल्लाह ताला सारे आसमानों को एक उंगली पर रखेगा और सारी ज़मीन को एक उंगली पर रखेगा। ये बात अहले किताब के बड़े आलिम अल्लामा जो होते थे वो आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र कर रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और उनकी इस बात की तस्दीक किया और फरमाया वमा कदरुल्लाह हक कदरिह वल अर्ज़ु जमीअन क़ब्ज़तुहु यौमल क़ियामह वस्समावातु मतवियातुन बियमीनिह सुबहानहु व तआला अम्मा युशरिकून। जिस तरह अल्लाह को पहचानना चाहिए था लोग नहीं पहचाने, सारी ज़मीन उसकी मुट्ठी में होगी, क़यामत के दिन सारे आसमान को अपने दाएं हाथ में लपेट लेगा। और दूसरी हदीस में, ये तो अल्लाह का कलाम पेश किया उन पर, हदीस में है ना कि अल्लाह ताला सारे आसमान और ज़मीन को अपनी मुट्ठी में ले लेगा, मुल्कों को मुट्ठी में लेगा और कहेगा मैं बादशाह हूँ। कहाँ है वो बादशाह जो जुल्म करते थे, तकब्बुर करते थे? तो यहूद या नसारा की किताबों में कोई ऐसी चीज़ जिसकी कुरान में तायद और तौसीक है वो तो मुनासिब है, माना जाएगा, असली शक्ल में गोया कि वो मौजूद है। जानबूझ करके गलत रास्ता अपनाना यही ख़तरनाक मामला है। किसी बात में आपको इल्म ना हो, आपने अमल कर लिया, मालूमात नहीं थी, अल्लाह ताला माफ़ करेगा, रब्बना ला तुआखिदना इन नसीना वख्ताना। लेकिन इल्म आ जाने के बाद वला इन तबअत अहवाअहुम मिन बाद मा जाअक मिन अल इल्म, इल्म और दलील आ जाने के बाद किसी को खुश करने के लिए पैरवी करना, ये सबसे बड़ा जुर्म है। एक मुसलमान क्या नहीं जानता कि मूर्ति पूजा हराम है, क्रिसमस डे की मुबारकबाद देना हराम है, गैर कौमों के त्यौहारों में शिरकत हराम है? ये इल्म है, ये दलील है। उसके बावजूद अगर कोई सेकुलर बनना चाहे, गैरों को खुश करना चाहे, तो वो गुनहगार है। गैर मुस्लिम से उसके दीनी या मजहबी त्यौहारों की तहनीत या मुबारकबाद देना इसलिए जायज़ नहीं कि इस्लाम दीन हक है, इन्नत दीन इंदल्लाहिल इस्लाम वमन यब्तगी गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु। इंसानी और बशरी ज़रूरतें जो हैं, पड़ोस के लिहाज से उसकी मदद करना, बिजनेस पार्टनर है तो लेन देन साफ़ सुथरा करना, इंसानियत के लिहाज से तोहफ़ा देना, इसकी गुंजाइश है। लेकिन जो अमल मजहब और दीन से जुड़ जाए, मुबारकबाद देने का मतलब गोया उसके दीन से भी हम राज़ी हैं। इसीलिए तो बिदअत बहुत ख़तरनाक और बुरी चीज़ है। और आठवां मसला और आखिरी मसला जो इस आयत से साबित होता है कि रसूलों की तालीमात उनकी कौम के लिए होती थी। क़ुरान करीम और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत पूरी दुनिया के लिए, ये फ़र्क है कि सारी दुनिया के लिए आपका पैगाम कबूल करना ज़रूरी है। और जब तक आप पर दुनिया के लोग ईमान नहीं लाएंगे तो उस वक्त तक वो काफिर और मुशरिक करार दिए जाएंगे, गरचे वो अहले किताब हों या अपने अंबिया पर ईमान रखते हों। उन नबियों पर ईमान रखना उनके दौर में या रिसालत मुहम्मदी से पहले तक गुंजाइश थी, रिसालत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब गुंजाइश नहीं है कि किसी नबी पर ईमान रखा जाए। आपने फरमाया कि मेरी रिसालत के बाद अब किसी को इजाज़त नहीं कि किसी को कि इस रिसालत को छोड़कर, कुरान सुन्नत को छोड़कर किसी और चीज़ की पैरवी करे। वमन यब्तगी गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन की ताबेदारी और पैरवी की तौफीक अता फरमाए। यहूद और नसारा के पुरफरेब खुशनुमा जो नारे हैं तामीर और तरक्की के, उनके जाल में हमें फंसने से बचाए और हमें सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की तौफीक अता फरमाए। आमीन वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। नाज़रीन किराम,
سورہ البقرہ کی آیت نمبر 145 کے بعد انشاءاللہ قریب آپ کی خدمت میں آیت نمبر 146 کے ساتھ حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔